आ गए प्रियमवत केश कंबली, गुफा गेह। राजा ने आसन दिया, कहा कृत्य कृत्य हुआ मैं तात, पधारे आप। भरोसा है अब मुझको, साध आज मेरे जीवन की पूरी होगी। लघु संकेत समझ राजा का, गण दौड़ लाए असाध्य वीणा। साधक के आगे रख उसको हट गए, सभी की उत्सुक आंखें एक बार वीणा को लख टिक गई प्रियमवत के चेहरे पर। यह वीणा उत्तराखंड के गिरि प्रांतर से घने वनों में जहां तपस्या करते हैं व्रतचारी, बहुत समय पहले आई थी। पूरा तो इतिहास न जान सके हम, किंतु सुना है वज्र कीर्ति ने मंत्रपूत जिस अति प्राचीन किरीटी तरु से इसे गढ़ा था, उसके कानों में हिमशिखर रहस्य कहा करते थे। अपने कंधों पर बादल सोते थे, उसकी करिशूनों सी डालें हिम वर्षा से पूरे वन यूथों का कर लेती थी परित्राण। कोटर में भालू बसते थे, केहरी उसके वत्कल से कंधे खुजलाने आते थे। और सुना है जड़ उसकी जा पहुंची थी पाताल लोक। उसकी ग्रंथ प्रवण शीतलता से फण टिका नाग वासुकी सोता था। उसी किरीटी तरु से वज्र कीर्ति ने सारा जीवन इसे गढ़ा। हठ साधना यही थी उस साधक की, वीणा पूरी हुई, साथ साधना साथ ही जीवन लीला। राजा रुके, सांस लंबी लेकर फिर बोले, मेरे हार गए सब जाने माने कलावंत, सबकी विद्या हो गई अकारत दर्पचूर। कोई ज्ञानी गुणी आज तक इसे न साध सका, अब यह असाध्य वीणा ही ख्यात हो गई। पर मेरा अब भी है विश्वास कृष्तर्प, पर मेरा अब भी है विश्वास कृष्तप वज्र कीर्ति का व्यर्थ नहीं था। वीणा बोलेगी अवश्य, पर तभी इसे जब सच्चा स्वर सिद्ध गोद में लेगा। तात प्रियमवद, लो यह सम्मुख रही तुम्हारी वज्र कीर्ति की वीणा। यह मैं, यह रानी, भरी सभा, यह सब उदुग्र पर्युत्सुक जनमात्र प्रत्यक्षमाण। केश कंबली गुफा गेह ने खुला कंबल धरती पर चुपचाप बिछाया, वीणा उस पर रख पलक मूंद कर प्राण खींच करके प्रणाम। अस्पर्श छुअन से छुए तार, धीरे बोला, राजन पर मैं तो कलावंत हूं नहीं, शिष्य साधक हूं, जीवन के अनकहे सत्य का साक्षी। वज्र कीर्ति प्राचीन किरीटी तरु अभिमंत्रित वीणा, ध्यान मात्र इनका तो गदगद विह्वल कर देने वाला है। चुप हो गया प्रियमवत, सभा भी मौन हो रही। वाद्य उठा, साधक ने गोद रख लिया, धीरे धीरे झुक उस पर तारों पर मस्तक टेक दिया। सभा चकित थी, अरे प्रेमवत क्या सोता है? केश कंबली अथवा होकर पराभूत झुक गया वाद्य पर। वीणा सचमुच क्या है असाध्य, पर उस स्पंदित सन्नाटे में मौन प्रियमवद साध रहा था वीणा नहीं, स्वयं अपने को शोध रहा था। सघन निविड़ में वह अपने को सौंप रहा था
उसी किरीटी तरु को। कौन प्रियंवद है कि दंभ कर इस अभिमंत्रित कार्यवाद के सम्मुख आवे। कौन बजावे यह वीणा जो स्वयं एक जीवन भर की साधना रही। भूल गया था कीशकंबली राजा सभा को, कंबल पर अभिमंत्रित एक अकेलेपन में डूब गया था, जिसमें साक्षी के आगे था जीवित वही किरीटी तरु, जिसकी जड़ वासुकी के फड़ पर थी आधारित, जिसके कंधे पर बादल सोते थे और कान में जिसके हिमगिरी कहते थे अपने रहस्य। संबोधित कर उसको करता था नीरव एकालाभ प्रियंवद। ओ विशाल तरु सत सहस्त्र पल्लवन पज्जरों ने जिसका नितरूप संवारा। कितनी बरसातों कितने खगोतों ने आरती उतारी। दिन भौरे कर गए गुंजरित, रातों में झिल्ली ने अनकथ मंगल गान सुनाए। सांझ सवेरे अनगिन अनचिन्हे खग कुल की मोद भरी क्रीड़ा कांकली डाली डाली को कपा गई। ओ दीर्घकाय ओ पूरे झारखंड के अग्रज, तात सखा गुरु आश्रय त्राता महच्छा। ओ व्याकुल मुखरित वन ध्वनियों के वृद्ध गान के मूर्त रूप। मैं तुझे सुनूं देखूं ध्याऊं अनिमेष स्तब्ध संयत संयुत निर्वाक। कहां साहस पाऊं छू सकूं तुझे, तेरी काया को छेद बांध कर रची गई वीणा को। किस स्पर्धा से हाथ करे आघात, छीनने को तारों से एक चोट में वह संचित संगीत, जिसे रचने में स्वयं न जाने कितनों के स्पंदित प्राण रच गए। नहीं नहीं वीणा यह मेरी गोद रखी है रहे, किंतु मैं ही तो तेरी गोद बैठा मोद भरा बालक हूं। ओ तरुतात संभाल मुझे, मेरी हर किलक पुलक में डूब जाए। मैं सुनूं गुनूं विस्मय से भर आंकूं, तेरे अनुभव का एक एक अंतः स्वर। तेरे दोलन की लोरी पर झूमूं मैं तन्मय गातू। तेरी लय पर मेरी सांसें भरें पुरें रीतें विश्रांति पाए। तू गा यह वीणा रखी है तेरा अंग अपंग, किंतु अंगी तू अक्षत। आत्म भरित रसविद तू गा, मेरे अंधियारे अंतस में आलोक जगा। स्मृति का श्रुति का तू गा तू गा तू गा तू गा। हाँ मुझे स्मरण है बदली कौंध पत्तियों पर वर्षा बूंदों की पटापट। घनी रात में महुओं का चुपचाप टपकना, चौके खग शावक की चिहुक, शिलाओं को दुलराते वन झरने के द्रुत लहरीले जल का किलनिनाद। कोहरे में छन कर आती पर्वती गांव के उत्सव ढोलक की थाप। गडरिये की अनसुनी बांसुरी, कंठ फोड़ का ठेका, फूल सुगनी की आतुर फुरकन, ओस बूंद की ठर्रन, इतनी कोमल तरल की झरते झरते मानो हर श्रृंगार का फूल बन गई। भरे शरद के ताल लहरियों की सरसर ध्वनि, कुंजों की क्रिंकार, कांद लंबी टिप की, पंख युक्त सायक सी हंस बलाका। चीड़ वनों में गंध अंध उन्मंद,
पतंग की जहां तहां टकराहट, जल प्रपात का प्लुप्त एक स्वर, झिल्ली दादुर कोकिल घातक की झंकार, पुकारों की यति में संसित की साएं साएं। हाँ, मुझे स्मरण है दूर पहाड़ों से काले मेघों की बाण, हाथियों की मार सिंगाड़ रहा हो यूथ, हाथियों का मानो चिंगाड़ रहा हो यूथ। घर घराहट चढ़ती भैया की रेतीले कगार का गिरना, छप छपाड़ छंजा की फुफकार, तप्त पेड़ों का अर्रा कर टूट टूट कर गिरना, ओलों की कर्री चपत जमे पालेले, थनी कटारी सी सूखी घासों की टूटन, एड़ी मिट्टी का स्निग्ध घास में धीरे धीरे रिसना, हिम तुषार के फाएं धरती के घावों को सहलाते चुपचाप, घाटियों में भरती गिरती चट्टानों की गूंज, कांपती मंद्र अनुगूंज सांच खोई सी धीरे धीरे नीरव। मुझे स्मरण है हरी तलहटी में छोटे पेड़ों की ओट ताल पर बधे समय वन पशुओं की नानाविध आतुर तप्त पुकारें, गर्जन घूगर चीख फूंक हुक्का चिचियाहट, कमल कुमुद पत्रों पर चोर पैर द्रुत धावित, जल पंछी की चाप थाप दादुर की चकित छलांगों की, पंथी के घोड़े की टाप धीर, अचंचल धीर थाप भैंसों के भारी खुरकी। मुझे स्मरण है उजक क्षितिज से किरण भोर की पहली जब तकती है ओस बूंद को, उस क्षण की सहसा चौकी सी सिहरन, और दोपहरी में जब घास फूल अंधेके खिल जाते हैं, मौमक्खियां असंख्य झूमती करती हैं गुंजार, उस लंबे विलमे क्षण का तंद्रलास ठहराव, और सांझ को जब तारों की तरल केप कपी स्पर्शहीन झरती है, मानो नभ में तरल नयन ठिठकी असंख्य सवत्सा युवती माताओं के आशीर्वाद, उत्संधि निमिष की पुलकन लीयमान। मुझे स्मरण है और चित्त प्रत्येक स्तब्ध विजड़ित करता है मुझको, सुनता हूं मैं पर हर स्वर कंपन लेता है मुझको, मुझसे शोक वायु सा नाद भरा में उड़ जाता हूं, पर मुझको मैं भूल गया हूं, सुनता हूं मैं पर मैं मुझसे परे शब्द में लीयमान, मैं नहीं नहीं मैं कहीं नहीं, ओ रे तरु ओ वन ओ स्वर संभार, नादमय संसति ओ रस प्लावन। मुझे क्षमा कर भूल अकिंचिनता को मेरी, मुझे ओढ़ दे ढक ले छाले, ओ शरण्य मेरे गूंगेपन को तेरे साए स्वर सागर का जार डुबा ले, आ मुझे भुला तू उतर बीन के तारों में, आ मुझे भुला तू उतर बीन के तारों में, अपने से गा अपने को गा, अपने खग कुल को मुखरित कर, अपनी छाया में पले मृगों की चौकड़ियों की ताल बांध, अपने छाया तप वृष्टि पवन पल्लव कुसुमन की लय पर, अपने जीवन संचय को कर छंद युक्त, अपनी प्रज्ञा को वाणी दे, तू गा तू सन्निधि पा, तू खो तू आ तू हो तू गा। राजा जागे समाधिस्थ संगीतकार का हाथ उठा था, कांपी थी उंगलियां
अलस अंगड़ाई लेकर मानो जाग उठी थी वीणा। किलक उठे थे स्वर शिशु, नीरव पद रक्ता जालिक मायावी। सधे करों से धीरे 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 डाल रहा था जाल हेम तारों का। सहसा वीणा झंझना उठी, संगीतकार की आंखों में ठंडी पिघली। ज्वाला सी छलक गई, रोमांच एक बिजली सा सबके तन में दौड़ गया था। अवतरित हुआ संगीत स्वयंभू, जिसमें सोता है अखंड ब्रह्मा का मौन। अशेष प्रभामय डूब गए सब एक साथ, सब अलग अलग एकाकी पार तेरे। राजा ने अलग सुना, जय देवी यशकाय वरमाल लिए। गाती थी मंगल गीत, दुंदुभी दूर कहीं बजती थी। राजमुकुट सहसा हल्का हो आया था, मानो हो फूल सिरिस का। ईर्ष्या महत्वाकांक्षा द्वेष चाटुता सभी पुराने लुगड़े से छर गए। निखर आया था जीवन कांचन, धर्म भाव से जिसे निछावर वह कर देगा। रानी ने अलग सुना, चढ़ती बदली में एक कौन कह गई। तुम्हारे ये मणिमाणक कंठहार पटवस्त्र मेखला किंकड़ियां सब अंधकार के कण हैं। ये आलोक एक है, प्यार अनन्य, उसी की विध्वलता घेरती रहती है रसभार मेघ को। थिरक उसी की छाती पर उसमें छिपकर सो जाती है। आश्वस्त सहज विश्वास भरी रानी उस एक प्यार को साधेगी। सबने भी अलग अलग संगीत सुना, इसको वह कृपा वाक्य था प्रभुओं का। उसको आतंक मुक्ति का आश्वासन, इसको वह भरी तिजोरी में सोने की खनक। उसे बटुली में बहुत दिनों के बाद अन्न की सूंधी खुदबुद। किसी एक को नई वधु की सहमी सी पायल ध्वनि, किसी दूसरे को शिशु की किलकारी। एक किसी को जाल फंसी मछली की तड़पन, एक अपर को चाहक मुक्त नभ में उड़ती चिड़िया की। एक तीसरे को मंडी की ठेलम ठेल ग्राहकों की आस्पर्ध भरी बोलियां। चौथे को मंदिर की ताल युक्त घंटा ध्वनि, और पांचवें को लोहे पर सधे हथौड़े की सम चोटें, और छठे को लंगर पर कसमसा रही नौका पर ठहरों की अविराम थपक। बटिया पर चमरौंधे की रुधी चाप सातवें के लिए, और आठवें को कुलिया की कटी मेड़ से बहते जल की छुलछुल। इसे गमक नटनी की एड़ी के घुंघरू की, उसे युद्ध का ढोल। इसे संझा गोधूली की लघु टुनटुन, उसे प्रलय का डमरू नाद। इसको ध्वनि की, इसको जीवन की पहली अंगड़ाई, पर उसको महाजब्र विकराल काल। सब डूबे तेरे छिपे जागे, हो रहे वंशवद स्तब्ध। यता सबकी अलग अलग जागी, संगीत हुई पा गई विलय। वीणा फिर मूक हो गई। साधु साधु राजा सिंहासन से उतरे, रानी ने अर्पित की सतलड़ी माल। जनता विह्वल कह उठी, धन्य है स्वर्जित, धन्य धन्य संगीतकार। वीणा को धीरे से नीचे रख, ढक मानो गोदी में सोए शिशु को पालने डाल कर। मुग्धा माँ हट जाए दीड़ से दुलराती, उठ खड़ा हुआ। बढ़ते राजा का हाथ उठा करता आवर्जन, बोला
श्रेय नहीं कुछ मेरा राजन, श्रेय नहीं कुछ मेरा। मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में। वीणा के माध्यम से अपने को, सब कुछ को सौंप दिया था मैंने। सुना आपने जो वह मेरा नहीं, न वीणा का था। वह तो सब कुछ की तत्था थी महाशून्य। वह महामौन, अविभाज्य, अनाप्त, अद्रवित, अपरमेय, जो शब्दहीन सब में गाता है। नमस्कार कर मुड़ा प्रियमवत केश कंबली, लेकर कंबल गेह गुफा को चला गया। उठ गई सभा, सब अपने अपने काम लगे, युग पलट गया। प्रिय पाठक, यो मेरी वीणा भी मौन हुई।